Hello and welcome you all in Study Darbar, the gateway to fulfill your dreams. Hi, this is Abhishek Tiwari and I'm here with a new topic from class 8th CBSC, that is Tribal Dikus and the Vision of the Golden Age. This is the most important chapter as far as if modern history is concerned. Modern history, what I meant with the modern history is the period just after Mughal, or when Mughal, the last ruler of the Mughal like Shah Jahan, Aurangzeb, these were there. Kidding. At the time of the decline of Mughal Emperor too. At that time, Britishers have came or arrived to India, and for the next 200 years, approximate 200 years, they have ruled over us. How they have ruled over us, that we have seen, or that we are going to see in the early chapters as well. Now, in this particular chapter, the word Dikus, what is this meaning of Dikus word? Is Dikus ka matlab kya hai? Dikus ka basic meaning hota hai, the foreign traveler, the foreigner, or the person who is a stranger to you, who come to you for the purpose of trade, they are called as Dikus. Now, one more word is written there, tribal. Tribal ko Hindi mein hum kehte hain Adivasi. Getting? So, in this particular chapter, we learn that how the life of the tribal changed during the British era. So, before starting this chapter, there are certain words which we have to recall that we all know. Basically, they used to live a life of a nomads who travel during the ancient period. Now, what does this nomads mean? Nomadics, yeah, nomadic culture and nomad ka matlab hota hai when in the search of food, the people used to travel from one place to another. जैसे एट प्रेजेंट हम देखते हैं या पहले भी हुआ करते थे बंजारास, वो क्या करते थे खाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह टू फॉर देयर लाइवलीहुड दे यूज्ड टू रोम फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन विच दे वर इन्वॉल्व वॉज द झूम कल्टिवेशन एंड दे वर ऑल्सो कॉल्ड एज झूम कल्टिवेटर बिफोर दिस हाउ दीज ट्राइबल ग्रुप्स यूज टू लिव By the 19th century, we all know tribal people in different parts of India were involved in a variety of activities. One of the most important activity was jhum cultivator. What is this jhum cultivation? Jhum cultivation, that is shifting cultivation, was done on a small patches of land, mostly in forest. So, cultivators kya karte the? The cultivator cut the trees. Tops, basically jo jungle hua karta tha, forest area hua karta tha, usko wo saaf karte the. Cut down the trees and all. उसके बाद वो burn करते थे उस area को. Then after that allow the sunlight to reach ground. They burn the vegetation and the land to clear it for cultivation. Cultivation के लिए उसे छोड़ दिया जाता था. But after harvesting crop on one field, they move to another. This was the main problem. Why? Because that time they broadcast the seed that is scattered the seed on the field instead of plowing the land and sowing the seeds. वो just ऊपर से डाल दिया करते थे. They were not they never used the tools which nowadays people are using, that plow and all. तो क्या करते थे वहाँ पे seeds डाल दिया करते थे. And we all know अगर एक particular जगह में बहुत सालों तक या बहुत ज़्यादा समय बाद या बहुत ज़्यादा समय तक cultivation किया जाता है तो naturally उसकी fertility कम होने लगती है. और जब उन्हें ऐसा लगता है कि वो उसकी फर्टिलिटी कम हो रही है this is left that land as unused land, उसे fallow land के जैसे for several years छोड़ दिया जाता है और वो दूसरी जगह सेम चीज़ करते हैं. मीन्स फॉर द पैचेज ऑफ लैंड दे यूज़ टू कन्वर्ट अ पैचेज ऑफ फॉरेस्ट लैंड इन टू अ कल्टिवेटेड लैंड. Getting? So, these cultivators were found in the hilly and forested tracts of northeast and central India. Getting? Northeast means seven sisters wala region hai. Aaj bhi wahan pe jhum cultivation hota hai. Now, some were hunters and gatherers. In many regions, tribal group lived by hunting animal and gathering forest produce. That we all know. Suppose, if we are going to see the Khondas. Khondas kahan ke? Or Khonds kahan ke? Such a community living in the forest of Orissa. Ye Orissa mein rehte hain. They add fruits and roots collected from the forest and cooked food with the oil they extracted from the seeds of the sal and mahua. Sal aur mahua se jo oil nikalta tha, usko wo use karte the. Apart from that, they used many forest shrubs and herbs for medicinal purposes. ये आज भी होता है. आज भी आप देखोगे फॉरेस्ट में रहने वाले जो लोग होते हैं वो आज भी बहुत ज़्यादा डिपेंड होते हैं फॉरेस्ट में पाए जाने वाले श्रब्स और हर्ब्स पर for their medical purposes. ठीक है. And sold forest produce in the local market. जो हमारे यहाँ वेदाचार्य होते थे, वेद आचार्य जी, तो वो यही करते थे basically. Tribal groups often
needed to buy and sell in order to be able to get the goods that were not produced within the locality. Obviously, this was done through traders and moneylenders. Means from there, they have started the need to have moneylenders as well as the traders. Jo unke paas nahi hota tha, wo obviously baat hai. They have to buy it from some other places. So travel group often needed to buy, sell, and this we have already studied. So there's a need of some herder animals too. Apart from that, just see this particular map. ये भारत का मैप है, इसमें कुछ ट्राइब्स दिखाई गई हैं. सपोज वी आर सीइंग गड्डीज विच यूज टू बी देयर इन द नॉर्दर्न पोर्शन ऑफ द इंडिया, एज वील सी मध्य प्रदेश. मध्य प्रदेश इज ऑल्सो कॉल्ड एज द लैंड ऑफ ट्राइबल पीपल, आदिवासी प्रदेश भी इसे कहते हैं, जहाँ पर सबसे ज़्यादा देश में सबसे ज़्यादा आदिवासी किसी देश में किसी स्टेट में रहते हैं, दैट इज़ मध्य प्रदेश. यहाँ पे दो प्रमुख जनजाति जो हुआ करती है, जनजाति मीन्स द ट्राइबल्स, वो कौन सी है? बैगा एंड द गौंड. नॉट बैगा, द भील्स एंड द गौंड. सबसे ज़्यादा पहले यहाँ गौंड हुआ करते थे, बट नाउडेज जो सेंसस हुआ था 2011 में, उसमें हमको पता चला था सबसे ज़्यादा जनजाति जो मध्य प्रदेश में रहती है, दैट इज़ भील. अपार्ट फ्रॉम दैट, बैगाज आर ऑल्सो देयर. बैगा इस नाम से एक जगह भी है, दैट इज़ कॉल्ड बैगा चक, जहाँ पर सबसे ज़्यादा बैगा रहा करती हैं, रहती हैं बेसिकली. गेटिंग छत्तीसगढ़, जो पहले मध्य प्रदेश का ही पोर्शन था, उसके बाजू में आप जाएंगे उड़ीसा, तो उड़ीसा में कॉन्ट्स दैट वी हैव जस्ट सीन, बैगा, मरिया, गौंड, ये सब रहते थे. फिर आप और नीचे आएंगे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गौंड वहाँ पे भी रहते हैं. संथाल, वाई संथाल इज इम्पॉर्टेंट एट प्रेजेंट, बिकॉज अभी कुछ दिन पहले ही हमारी नई प्रेसिडेंट बनी है श्रीमती, कैन यू नेम, द्रौपदी मुर्मू. शी बिलोंग्स टू दिस ट्राइब इटसेल्फ, दैट इज संथाल ट्राइब, यहीं से वो आती हैं. दीज आर सम ऑफ द कॉमन ट्राइब्स विच फाउंड इन इंडिया. गेटिंग, सो लेट स्टार्ट विद द नेक्स्ट टॉपिक. सम हर्डेड एनिमल, कुछ ऐसी प्रजाति, कुछ ऐसी जनजाति भी हुआ करती थी जो क्या करते थे, एनिमल को हर्ड करते थे, एनिमल को पालते थे. मैनी ट्राइबल ग्रुप लिव्ड बाय हर्डिंग एंड रेयरिंग एनिमल. द वन गुज्जर इंपॉर्टेंट ऑफ पंजाब हिल्स एंड द लबाडीज ऑफ आंध्र प्रदेश. आंध्र प्रदेश की लबाडीज और वन गुज्जर पंजाब के वर कैटल हर्डर्स. दूसरे हम देखते हैं गद्दीज, जो कि कुल्लू के रहने वाले थे, देवर शेपर्ड. एंड बकरवार्स ऑफ कश्मीर, देवर ऑल्सो द पीपल हु रेयर्ड गोट एज वेल. गेटिंग, they were pastoralists who moved with their herd of the cattle or sheep according to the season. Season ke hisab se wo kya karte the, ek jaise dusri jagah move karte rehte the. Now some took to settle cultivation as well. Now who are these people? Many tribal group had begun to settle down instead of moving from one place to another. Kuch aisi janjati hua karti thi jo ek jaise dusra jana pasand nahi kar rahe hain, ek hi jagah ruk gaye hain for their survival. They began to use the plow and gradually got right over the land they lived on. वो किस पर रहने लगे? वो cultivation करने लगे. वो जो modern tools थे, plow and all, cultivation के लिए जो ज़रूरी होते हैं, वो सारी चीज़ें use करने लगे. और एक ही जगह पर आप रहने लगोगे तो obviously the government will going to give you certain right related to what? Right related to the land they lived on, जहाँ पर वो रहते थे उस land के लिए. If we talk about the Mundas, जो कि कहाँ पर रहते हैं? छोटा नागपुर region. छोटा नागपुर region कहाँ पर है? नागपुर के बाजू में? No. Just see the map and find the place. Nagpur ke baju mein nahi hai. The most famous personality, the most famous cricketer at present in the youth, we all know, Mahendra Singh Dhoni, MS Dhoni, ye isi area ke aas paas rehte hain. Kahan par? Bihar se alag hua ek state jiska naam hai Jharkhand. Jharkhand, Ranchi, sabko pata hai, Ranchi is the capital. Wahin par Jharkhand ka ek particular plateau hai jiska naam hai Chhota Nagpur plateau, which is very rich in minerals as well. तो यहाँ पे मुंडाज रहा करते थे. The land belonged to the clan as a whole. Getting? All of them had rights on the land, but some people within the clan acquired more power than others. Some became chief and other follower. अब हम देखते हैं भाई, obviously जहाँ पर लोग रहना, settled life जीना start करते हैं, वहाँ पे administration बहुत important हो जाता है. Now administration करता कौन है? The one who used to be the most powerful person. Most powerful person जैसे हमने महाजनपदन period, जो हम ancient history में जाते हैं, just after the Vedic age, जब हम पढ़ते हैं early states में जब हम पढ़ते हैं regarding our 16 महाजनपद. महाजनपद में जो जन हुआ करते थे, जनास, अलग अलग छोटे छोटे ग्रुप, उनको बेसिकली कहा जाता था ट्राइबल ग्रुप्स. उन्हीं ट्राइबल ग्रुप्स में एक चीफ होता था हु यूज्ड टू टेक द मेजर डिसीजन, बट दैट पोस्ट वाज नॉट हेरिडिटरी एट दैट टाइम. गेटिंग? तो वहां पे जब हम जाते हैं, उन जना के बारे में जब हम पढ़ते हैं, तो वहां पे एक हुआ करता था चीफ, जिसे हम कहते हैं राजन. क्या कहते हैं? राजन.
लाइक अ किंग, बट दैट पोस्ट वॉज नॉट हेरिडिटरी. उसके बाद जब हम और आगे जाएंगे तो उसमें हमें पता चलता है दे यूज टू गिव बली टू द किंग. बली देते थे, बली का मतलब जो आज हम बोलते हैं कैटल्स को, एनिमल्स को कट कर देते हैं फॉर, तो वो नहीं, बली का मतलब है वॉलंटियर टैक्स, वॉलंटियर पे, जो वॉलंटरी पीपल यूज टू गिव टू द किंग. किंग को क्यों देते हैं? क्योंकि वो हमारी हिफाजत कर रहे हैं. दे ऑलवेज यूज टू बी देयर विद अस, गेटिंग. तो उनको हम क्या देते थे? बली. बली वॉज नॉट अ कंपल्सरी टैक्स, बट इट्स अ टाइप ऑफ टैक्स ओनली. लेकिन उसका नाम बली इसलिए था क्योंकि वो वॉलंटियर देते थे. आफ्टर सम इयर्स वी विल सी कि वो ही बली कन्वर्ट हो गया था टैक्सेस में. नाउ इट बिकेम कंपल्सरी, मैंडेटरी, दैट ईच एंड एवरी पर्सन हैव टू पे टैक्स इन द फॉर्म ऑफ मनी, इन द फॉर्म ऑफ कैश, इन द फॉर्म ऑफ कैश क्रॉप एज वेल. कैसे भी देना है लेकिन देना है. गेटिंग, दिस इज द लैंड जिसको हम कल्टीवेटेड लैंड में कन्वर्ट कर रहे हैं. दैट इज नथिंग बट अ झूम कल्टीवेशन और अ शिफ्टिंग कल्टीवेशन, इसे ही बोलते हैं. एरिया को कट कर रहे हैं और उसे कन्वर्ट कर रहे हैं इनटू द कल्टीवेशन लैंड. गेटिंग, दीज आर सम ऑफ द ट्राइब्स और ट्राइबल पीपल मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. नाउ द इंपॉर्टेंट थिंग केम, दैट इज ब्रिटिश ऑफिशियल्स सॉ सेटल ट्राइबल ग्रुप्स लाइक द गोंड्स एंड संथाल. गोंड, संथान, ऐसे कुछ ट्राइबल ग्रुप्स को देखा जो कहाँ सेटल लाइफ जीने लगे. एज मोर सिविलाइज्ड देन हंगर गैदरर्स और हंटर गैदरर्स और शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स. ये ज्यादा क्या थे? ये ज्यादा सिविलाइज थे. ऑब्वियसली जब आप एक साथ रहने लगते हो तो सभ्यता तौर तरीके से आने लगते हैं. यूज टू लिव योर लाइफ इन अ सिविलाइज्ड मैनर. सो हाउ डिड कॉलोनियल रूल अफेक्ट ट्राइबल लाइव्स? ऑब्वियसली जो डिकूस थे, जो बाहर से लोग आए हैं, दीज आर नथिंग बट द कॉलोनियल रूल पीपल और द कॉलोनियल पीपल. कॉलोनियल पीपल आर द पीपल हु यूज्ड टू बी देयर फ्रॉम ब्रिटेन. गेटिंग, व्हाट हैपेंड टू द ट्राइबल चीफ्स? ट्राइबल चीफ्स का हुआ क्या? Now we'll see, before the arrival of the Britishers, in many areas, the tribal chiefs enjoyed a certain amount of economic power and had the rights to administer and control their territory. Obviously, as I have already told you, Rajan, jaise hua karta tha, Rajan means the chief of the territory, the chief of the tribal people. Waise yahan pe jo chief hua karta tha, jab wo chief hai hi, toh obviously he will going to enjoy a certain amount of economical power as well as he have certain administrative work there. जो कंट्रोल करेगा सारी की सारी टेरिटरी को, उसकी बात सुनी जाएगी. वो एपिक पोस्ट पे हुआ करता था. बट व्हेन ब्रिटिशर्स केम टू इन इंडिया, देन ब्रिटिश रूल स्टार्टेड, द फंक्शन एंड पावर ऑफ द ट्राइबल चीफ चेंज लार्जली. बहुत ज्यादा हद तक उनकी लाइफ चेंज हो चुकी थी, उनकी वर्किंग चेंज हो चुकी थी. हाउ? दे वर अलाउड टू कीप देयर लैंड टाइटल्स एंड रेंट आउट लैंड. उनके पास ये था कि भाई वो जमीन अपने पास ही रखें और जो उनको दूसरों को लीज पे देनी है देते रहें. बट दे लॉस्ट मच ऑफ देयर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव पावर सारे कहाँ चले गए थे? टू ब्रिटिश. एंड वर फोर्स टू फॉलो लॉज मेड बाय द ब्रिटिश ऑफिशियल्स इन इंडिया. और जो उन्होंने लॉज बनाए हैं वो हमें रूल फॉलो करना है. अब ऑब्वियसली अ किंग, अगर आप किंग हैं, अगर आप राजा हैं, तो किसी और का रूल फॉलो करोगे ना? यू विल गोइंग टू मेक योर ओन रूल. दैट्स हाउ यू आर किंग. दैट इज, बट यहां पर आप किंग तो हो, बट यू हैव टू फॉलो द रूल्स एंड रेगुलेशन मेड बाय द ब्रिटिशर्स. दीज आर जस्ट लाइक बकरवाल्स एंड ऑल दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड. गेटिंग, बकरवाल ऑफ कश्मीर, शेपर्ड. नाउ दे हैड ऑल्सो, और दे ऑल्सो हैड अ डिसिप्लिन टू डिसिप्लिन द ट्राइबल ग्रुप्स ऑन बिहाफ ऑफ ब्रिटिश. मीन्स जो चीफ हुआ करता था, अब वो क्या बन गया? एक मीडियोकर बन गया है. मीडियोकर जो किसको देखेगा? ट्राइबल पीपल को देखेगा. किसके कहने पे? ब्रिटिशर्स के कहने पे. मतलब वॉट एवर ब्रिटिशर्स वॉन्ट, दे विल गोइंग टू डू दोज थिंग्स एज वेल. वॉट हैपन टू द शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स? अब शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स का हुआ क्या? द ब्रिटिश वर अनकंफर्टेबल विद द शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स. ऑब्वियसली क्यों? क्योंकि भाई शिफ्टिंग कल्टीवेटर फॉरेस्ट एरिया को खत्म करते हैं. खत्म करने के बाद क्या करते हैं? उसको कल्टीवेशन लैंड में कन्वर्ट करते हैं और वहां से उठ के फिर दूसरी जगह चले जाते हैं. दिस इज हाउ वी आर जस्ट डूइंग अ लैंड डिग्रेडेशन. अपार्ट फ्रॉम दैट डिफॉरेस्टेशन, अपार्ट फ्रॉम दैट हम कंटिन्यूसली अपनी जमीन को खराब करते जा रहे हैं. तो एक तरीके से खराब तो था, बट ब्रिटिशर्स ने क्या किया? उधर रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने स्टार्ट किया. द ब्रिटिशर्स हैज और ऑल्सो वॉन्टेड टू रेगुलर रेवेन्यू सोर्स फॉर द स्टेट. वो चाहते थे रेगुलर क्या मिले उनको? एक रेवेन्यू सोर्स मिले. कहाँ से? स्टेट से. लेकिन रेगुलर आपको रेवेन्यू कब मिलेगा? जब लोग वहाँ पे सेटल लाइफ जिएंगे, सिविलाइज लाइफ जीना स्टार्ट करेंगे. दे विल स्टॉप डूइंग शिफ्टिंग कल्टीवेशन एंड ऑल. आजू बाजू ना जाए, वहीं पर रहें. लेकिन इससे एक प्रॉब्लम आती है. व्हाट टाइप ऑफ प्रॉब्लम दैट केम? दो व्हेन यू सी शिफ्टिंग एग्रीकल्चर रेवेन्यू जमाने लगा, तो ब्रिटिश ने क्या किया?
एक रूल्स बनाए, लेकिन ये रूल जो बनाया उनने झूम कल्टीवेटर के लिए वॉज नॉट वेरी सक्सेसफुल. वाई? द ब्रिटिश इंट्रोड्यूस लैंड सेटलमेंट, दैट इज दे मेजर्ड द लैंड, डिफाइंड द राइट्स ऑफ ईच इंडिविजुअल टू दैट लैंड एंड फिक्स द रेवेन्यू डिमांड फॉर द स्टेट. क्या किया उन्होंने? लैंड मेजरमेंट सिस्टम स्टार्ट किया, लैंड सेटलमेंट स्टार्ट किया. उससे क्या किया? जमीन को नापना तोपना नापना स्टार्ट किया. लोगों को जमीन, लोगों के बीच में जमीन को बंटवारा किया और कहा अब आप यहां पे रहें, यहां पे कल्टीवेशन करें, और जब यहां पे कल्टीवेशन करोगे इन व्हेन वी आर डूइंग द एडमिनिस्ट्रेशन देयर, तो इसके बदले में आप मुझे क्या दोगे? रेवेन्यू इन द फॉर्म ऑफ टैक्स. देन सम पीपल और सम पीजेंट्स वर डिक्लेयर्ड लैंड ओनर्स, अदर टीनेंट्स. कुछ के पास जमीन आ गई, कुछ के पास जमीन नहीं थी. द ब्रिटिश एफर्ट टू सेटल झूम कल्टीवेटर वॉज नॉट वेरी इजी, दैट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. तो लोगों ने क्या किया? अगेंस्ट खड़े हो गए, गॉन्ट्स आ गए सामने. ठीक है, अपार्ट फ्रॉम दैट मैनी अदर ट्राइब्स केम अप, और उन्होंने क्या किया? उनके अगेंस्ट रिवॉल्ट, इट्स नॉट एग्जैक्टली द रिवॉल्ट, मीन्स प्रोटेस्ट करना स्टार्ट किया. सेटल प्लॉक कल्टिवेटर इज नॉट ईजी इन एरियाज वेयर वाटर इज स्कार एंड द सॉइल इज ड्राई. भाई सूखी मिट्टी होगी, पानी नहीं होगा, तो ऑब्वियसली हु वॉन्ट और हु विल गोइंग टू लिव देयर कल्टिवेशन के लिए, ऊपर से रेवेन्यू भी देना है. तो लोगों ने इसके अगेंस्ट क्या किया? अपना प्रोटेस्ट शो किया. फेसिंग वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट, द ब्रिटिश हैड टू अल्टीमेटली अलाउ देम टू राइट्स और अलाउ देम द राइट टू कैरी ऑन शिफ्टिंग कल्टीवेटर इन सम पार्ट्स ऑफ द फॉरेस्ट. सम पार्ट्स ऑफ द फॉरेस्ट लाइक वी विल सी एट प्रेजेंट ऑल्सो, ये वही लोग हैं जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में रहते हैं, सेवन सिस्टर्स जिसे हम कहते हैं, वहाँ पर अभी भी जो लोग हैं और यही इसी में इन्वॉल्व हैं. गेटिंग नाउ वर्ड ऑल थिंग, देन अगेन वील गोइंग टू सी फॉरेस्ट लॉज एंड देयर इम्पैक्ट. अब फॉरेस्ट के जो लॉज थे और उनसे क्या इम्पैक्ट हुआ, दैट वील गोइंग टू सी. बहुत सारे फॉरेस्ट के उन्होंने लॉज बनाए थे, लाइक फॉरेस्ट लॉज क्लासीफाइड सम फॉरेस्ट एज रिजर्व फॉरेस्ट फॉर दे प्रोड्यूस टिम्बर विच द ब्रिटिश वॉन्टेड. बेसिकली कुछ फॉरेस्ट एरिया जहाँ पर टिम्बर बहुत ज़्यादा मिलता था उसको उन्होंने रिजर्व फॉरेस्ट कर दिया घोषित. क्यों कर दिया? क्योंकि उन्हें जमीन से क्या चाहिए, उन्हें फॉरेस्ट से क्या चाहिए था? टिम्बर. टिम्बर क्यों? क्योंकि टिम्बर बहुत सारी चीज़ों में यूज होता है. भाई रेलवे ट्रैक एट दैट टाइम इन ब्रिटेन वर मेड फ्रॉम द टिम्बर ओनली, तो टिम्बर यहाँ से वहाँ पे एक्सपोर्ट किया जाता था. इन दिस फॉरेस्ट पीपल वर नॉट अलाउड टू मूव फ्रीली, वहाँ पे जा नहीं सकते, झूम कल्टीवेशन नहीं कर सकते, फ्रूट्स नहीं कलेक्ट कर सकते, एंड साथ ही साथ हंटिंग ऑफ द एनिमल वॉज ऑल्सो बैंड देयर. तो ये रूल है, ये लॉज है जो ब्रिटिशर्स ने बनाए थे किसके लिए? ट्राइबल पीपल. अब आप जस्ट इमेजिन, आपका लाइवलीहुड किससे चल रहा है, आपका जीवन किससे चल रहा है? फॉरेस्ट से. और फॉरेस्ट को ही आपने मना कर दिया दैट यू विल नॉट गोइंग टू गो देयर, फॉरेस्ट में आप नहीं जाएंगे फॉर एनी ऑफ द पर्पसेस. तो लोगों को बुरा लगेगा, लोग इसके अगेंस्ट खड़े होंगे, ऑब्वियसली दे विल कम एंड फाइट फॉर देयर राइट्स. सम शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स देयरफॉर फोर्स टू मूव टू अदर एरियाज इन सर्च ऑफ वर्क एंड लाइवलीहुड. कुछ लोगों ने क्या किया, शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स जो था देयरफॉर फोर्स टू मूव टू अदर एरियाज, दूसरे एरियाज में जाना स्टार्ट किया, सर्च ऑफ वर्क एंड लाइवलीहुड. उन्होंने सर्च किया क्या? वर्क के लिए और जीने के लिए, कुछ दूसरे फूड्स एंड ऑल. दिस पोजेसेस और दिस पोजेस प्रॉब्लम ऑफ लेबरर्स फॉर द ब्रिटिशर्स टू कट ट्रीज फॉर रेलवे स्लीपर्स एंड टू ट्रांसपोर्ट लॉग्स. क्या करना स्टार्ट किया? इसी से स्टार्ट हुआ, लेबरर्स स्टार्ट हुए ब्रिटिशर्स के लिए जो कट करते थे किसको, ट्रीज को. किस लिए? रेलवे स्लीपर्स बनाने के लिए, ट्रांसपोर्ट लॉक्स को. दस द ब्रिटिशर डिसाइडेड दैट दे वुड गिव झूम कल्टीवेटर्स स्मॉल पैचेस ऑफ लैंड इन द फॉरेस्ट एंड अलाउ देम टू कल्टीवेट दीज ऑन द कंडीशन दैट दोज हु लिव्ड इन विलेजेस वुड हैव टू प्रोवाइड लेबर टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड लुक आफ्टर द फॉरेस्ट्स एज वेल. मीन्स क्या हुआ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ स्टार्ट हुई कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने डिसाइड किया दैट दे वुड गिव झूम कल्टीवेटर स्मॉल पैचेस, उनको थोड़ी सी जमीन दे दी जाएगी जहाँ पे वो क्या करें, ये सारी चीज़ करें, मीन्स झूम कल्टीवेशन उनको अलाउ किया जाएगा कि कल्टीवेट करें. दीज ऑन द कंडीशन दैट हु लिव्स इन द विलेजेस वुड हैव टू प्रोवाइड लेबर टू द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एंड लुक आफ्टर द फॉरेस्ट. क्या करा उनको, ये बोला आप यहां जरूर से करें, लेकिन एट द सेम टाइम व्हाट यू हैव टू डू, आपको फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की हेल्प करनी पड़ेगी एज अ लेबर, आपको आके वहां पे काम करना पड़ेगा और फॉरेस्ट एरिया को देखना पड़ेगा कि कोई और यहां पे आके कुछ करे ना. गेटिंग मेनी ट्राइबल ग्रुप्स रोज इन ओपन रिबेलियन, कई सारे ट्राइबल ग्रुप्स आ गए और उन्होंने फाइट करना स्टार्ट किया विद द ब्रिटिशर्स. सच वॉज द रिवोल्ट ऑफ सोंग्राम संगमा, एक इंपॉर्टेंट रिवॉल्ट था जो असम में हुआ था 1906 में, जिसका नाम था संग्राम संगमा एंड द फॉरेस्ट सत्याग्रह ऑफ 1930s इन सेंट्रल प्रोविंसेस. सेंट्रल प्रोविंसेस लाइक वी आर टॉकिंग अबाउट सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार, मध्य प्रदेश का पुराना नाम बिफोर 1956. जब बात करते हैं
मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश का नाम हुआ करता था सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार. बरार वो एरिया है जो प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में आता है. गेटिंग? सो व्हाट वाज द प्रॉब्लम विद द ट्रेड ड्यूरिंग द 19th सेंचुरी. जब 19th सेंचुरी की बात करते हैं, ट्रेडर्स एंड मनी लेंडर्स स्टार्टेड कमिंग टू मोर ऑफन इन फॉरेस्ट वॉन्टिंग टू बाय फॉरेस्ट प्रोड्यूस. क्या हुआ, लोग फॉरेस्ट प्रोड्यूस खरीदने के लिए या चाहते थे तो आने लगे. ऑफरिंग कैश लोन, कैश लोन देने लगे. आस्किंग ट्राइबल ग्रुप्स टू वर्क फॉर वेजेस. वेजेस क्या होता है, देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन वेजेस एंड सैलरी. सैलरी जो एक मंथ में एक फिक्स पीरियड में आपको दी जाती है फॉर योर वर्क, एंड वेजेस वो होता है जो आपको डेली बेसिस पे दिया जाता है. वेजेस वो होता है जो सिर्फ आपके काम के लिए दिया जाता है, जितनी देर या जितने दिन आप काम करते हैं उतने दिन के लिए दिया जाता है. बट व्हेन वी टॉक अबाउट सैलरीज, तो सैलरीज आपको मंथ के बेसिस पे या एक फिक्स टाइम पीरियड के बेसिस पे मिलता है. एंड इन दैट उसमें जो हॉलीडेज होती हैं वो भी काउंट होती हैं एज अ वर्किंग डे एज वेल. मीन्स सैलरी पूरे महीने की, पूरे पर्टिकुलर पीरियड की मिलती है. गेटिंग? सो हजारीबाग वॉज एन एरिया वेयर द संथाल्स रेयर्ड कोकून्स. कोकून्स को रेयर करते थे कौन, संथाल. कहाँ पे, हजारीबाग जो कि रीजन है. द ट्रेडर डीलिंग इन सिल्क सेंट इन देयर एजेंट्स हु गेव लोन्स टू द ट्राइबल पीपल एंड कलेक्टेड द कोकून्स. दीज कोकून्स वर देन एक्सपोर्टेड टू गया. गया में एक्सपोर्ट किया जाता था, जहाँ पर इसका क्या किया जाता था, सोल्ड किया जाता था लगभग 5 times ऑफ द प्राइस. जितना उसका ओरिजिनल प्राइस था, जितना हमने संथाल से लिया था, उसके 5 times ज़्यादा में हम उसको बेचते थे. Getting? The middleman who arranged deal between the exporter and the silk grower made huge profit. Obviously, I am the middleman. मैं क्या करूँगा? इनसे सस्ते मिलूँगा, उनको महंगे में बेचूँगा. तो obviously फायदा किसका हो रहा? मेरा. तो the silk grower earned very little. लेकिन जो उसको cultivate करते थे, उनको तो उसको बहुत कम मिल रहा है. Then the search of the work. People started going from villages to basically villages to where? Villages to urban area in the search of jobs and all. So the condition of tribal who had to go far away from their homes in search of work was even worse. What means them this? From the late 19th century, agar 19th century ke ending की बात करें, तो tea plantation started coming up and mining became an important industry. टी कल्टीवेशन ब्रिटिशर्स ने इंट्रोड्यूस किया था. क्यों किया था? चाय उनको बहुत पसंद थी. चाय कहाँ मिलती थी? चाइना में मिलती थी. डू रिमेंबर, चाय से चाइना, चाइना में मिलती थी. और चाइना हमको या ब्रिटिशर्स को टी बहुत इजीली नहीं देता था, बिकॉज इन लाइक बार्टर सिस्टम. तो चाय के बदले वो पैसा नहीं चाहते थे, चाय के बदले वो क्या चाहते थे, एट दैट टाइम दे वॉन्ट अफीम. बेसिकली मीन्स उनको ड्रग्स चाहिए था, लेकिन वो ड्रग्स उनको मिलेगा नहीं. क्यों? क्योंकि कल्टीवेशन नहीं होता था. तो हमसे वो कल्टीवेशन करवाते थे, गेटिंग, इंडियन से, जैसे फोर्स कल्टीवेशन कहा जाता है. दैट वी विल गोइंग टू सी इन द अपकमिंग चैप्टर्स एज वेल. गेटिंग? सो व्हाट वाज द ट्राइबल वर रिक्रूटेड इन लार्ज नंबर्स टू वर्क द टी प्लांटेशन ऑफ असम एंड द कोल माइंस ऑफ झारखंड एंड वो पेड मिजरेबल लो वेजेस एंड प्रिवेंटेड दैम फ्रॉम रिटर्निंग होम. और उनको बाहर जाने से भी रोका जाता था, आपको वहीं पे काम करना है, लाइक बंधुआ मजदूर. गेटिंग अ क्लोजर लुक, अगर हम इसको और अच्छे से देखते हैं, थ्रू द 19th एंड द 20th सेंचुरी ट्राइबल ग्रुप्स इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ दिस कंट्री रिबेल्ड अगेंस्ट द चेंजेस इन लॉ. बहुत सारे लोगों ने अगेंस्ट आ गए और रिबेल्ड करना स्टार्ट किया विद द ब्रिटिशर्स. द रिस्ट्रिक्शंस ऑन देयर प्रैक्टिसेस, द न्यू टैक्सेस दे हैड टू पे एंड द एक्सप्लॉयटेशन बाय द ट्रेडर एंड मनी लेंडर, इसके अगेंस्ट लोगों ने रिबेल करना स्टार्ट किया. द कोल्स रिबेल्ट इन, दीज आर द इंपॉर्टेंट ईयर्स वी कैन से, जब अलग अलग जनजातियों ने, अलग अलग ट्राइबल ग्रुप्स ने रिबेल किया. द कोल्स रिबेल्ट इन 1831 to 32, 31 से 32 तक हमने देखा कोल जनजाति है, इन्हें रिबेल किया. संताल सामने आए, रिवॉल्ट किया 1855, जस्ट 2 साल पहले 1857 के रिवॉल्ट में. ये हम नेक्स्ट चैप्टर जरूर पढ़ेंगे, 1857, द रिवॉल्ट ऑफ द 1857 विच वॉज द फर्स्ट रिवॉल्ट फॉर फ्रीडम फ्रॉम द इंडियन साइड. द बस्तर रिबेलियन इन सेंट्रल इंडिया ब्रोक आउट इन 1910. बस्तर वॉज द रीजन विच इज देयर इन प्रेजेंट डे छत्तीसगढ़. ये पहले मध्य प्रदेश का पार्ट था, इसलिए सेंट्रल इंडिया लिखा हुआ है. द वर्ली रिवॉल्ट इन महाराष्ट्र इन 1940 एंड द मूवमेंट ऑफ बिरसा. बिरसा द मोस्ट इंपॉर्टेंट पर्सन जिसके बारे में हमको पढ़ना है. बिरसा मुंडा था कौन? बिरसा मुंडा एक ऑब्वियसली वन ट्राइबल पर्सन जो कि बॉर्न हुआ था कब, मिड 1870s में. ही वॉज द सन ऑफ अ पुअर फादर, ग्रो अप अराउंड द फॉरेस्ट ऑफ बोहोंडा, ग्रेजिंग शीप, प्लेइंग द फ्लूट एंड डांसिंग इन द लोकल अखाड़ास.
ये इनका काम था। इनका नाम मुंडा क्यों पड़ा, बिरसा मुंडा क्यों पड़ा, क्योंकि इनका जन्म हुआ था रविवार के दिन। और रविवार को अभी भी हमारे यहाँ अगर आप गांव में जाएंगे, विलेजेस में जाएंगे, इंटीरियर्स में जाएंगे, तो इसे बीरवार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बीरवार। इस बीरवार के नाम से इनका नाम बिरसा हुआ, बीर से बिरसा, गेटिंग। तो बिरसा मुंडा इज अ ट्राइब नेम। सो ही बिरसा मूवमेंट वॉज एम्ड एट reforming tribal society, was very intellectual. He urged the Mundas to give up drinking liquor. उन्होंने बना किया कि भाई दारू पीना बंद करो, no alcohol. Clean their villages, अपने village को साफ करो, and stop believing in witchcraft and sorcery. इन सब में believe करना start करो, ये सब जादू टोना सब खराब है. In 1895, Birsa urged his follower to recover their glorious past when Mundas lived in a good life. जो मुंडा बहुत अच्छी लाइफ जीते थे, वैसे ही फिर से हमें लाना है. The vision for a golden age. That's the name of the chapter. Constructing embankments, tapped natural springs, planted trees and orchards, practiced cultivation to earn their living as well. People or the political aim of the Birsa movement was to drive आउट मिशनरीज. मिशनरीज कौन थे? मिशनरीज विद द पीपल, ब्रिटिशर्स जो हुआ करते थे, जो हमारे यहाँ आकर लोगों को कन्वर्ट करना स्टार्ट कर रहे थे फ्रॉम हिंदू रिलीजन और एनी अदर रिलीजन टू द क्रिश्चियनिटी. दे यूज टू गिव पर्क्स एंड ऑल, बहुत सारी चीज़ें देते हैं, ऑफर करते हैं, जिससे आप हमारे धर्म में आ जाओ और फिर आप उनके धर्म को फॉलो करने लगते थे. दैट्स व्हाई दे यूज टू कॉल्ड एज अ मिशनरीज. मनी लेंडर्स, हिंदू लैंडलॉर्ड्स एंड द गवर्नमेंट एंड सेट अप अ मुंडा राज विद बिरसा एट its hat. Now, as the movement spread, the British official decided to act. जैसे movement बढ़ने लगा तो Britishers इसके against आ गए. They arrested Birsa in 1895, convicting him on charge of rioting and jailed him for 2 years. 2 साल के लिए उनको जेल में डाल दिया. Then Birsa was released in 1897. He began touring the villages to gather support. His follower attacked police station and churches and raided the property of money lender and jamindar. Karna start kiya, means revolt chali raha hai. They raised the white flag as a symbol of Birsa Raj. Birsa Raj ke naam pe unhone white flag peace ko darshata hai, theek hai, freedom ko darshata hai. Uske liye unhone karna start kiya. 1900 mein Birsa died of cholera and the movement faded out. Cholera ke hone ke karan 1900 mein inki death ho gayi, jisse movement kamzor ho gaya, bekar ho gaya. The significance of Birsa movement. Birsa movement ke significance, importance kya tha? It forced the colonial government to introduce laws so that the land of the tribal could not be easily taken over by the Dikus. Dikus means outsider, like moneylender, trader, Britishers at that time. It showed once again that the tribal people had the capacity to protest against injustice and express their anger against colonial rule. Basically, इस movement से क्या दिखा कि tribal people एक साथ आके उनमें इतनी हिम्मत है कि वो protest कर सकते हैं against anything what is injustice to them, और express कर सकते हैं अपने anger को जैसे colonial rule में किया. These were the tribes which used to be there at that time. So, I hope आपको chapter समझ में आया था. It's very easy, very important, क्योंकि यहाँ पे basic जो हमारे यहाँ हमारे ancestors जो हुआ करते हैं tribal, जिसे हम कहते हैं जनजातियाँ, उनके बारे में है. उन्होंने tribal में revolt कैसे किया बिना किसी sources के, उनके पास बहुत modernized equipment, जैसे हमने देखा उनके पास farming के लिए भी बहुत modern equipment नहीं थे, गेटिंग. और कैसे उन्होंने रिवॉल्ट किया एंड ऑल, किसके लिए? जस्ट बिकॉज ऑफ द अनजस्टिस मेड बाय द ब्रिटिशर्स. सो देयर आर सम आइटम्स अवेलेबल फ्रॉम द फॉरेस्ट जो लोग लेते हैं, आज भी हम यूज करते हैं, लाइक टिम्बर फॉर मैन्युफैक्चरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, लाइक डेस्क, ब्रांच बेंचेस, डोर विंडोज एक्सेट्रा, कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, कंस्ट्रक्शन ऑफ रेलवे कोचेज एंड ऑल, पेपर, डाइज यूज टू कलर द क्लॉथ, tea, honey, rubber, coffee, spices and all, fuel, fodder and grass for animal, cattle, food and all, medicinal fruits, medicinal mein kaise use hota hai, fruits, flowers, herbs, plants, roots and etc, animal words etc, they all are thing, everything what you see around you, if you are sitting, you are watching this video, then just see around you, everything is made from the forest, forest nahi, toh hum nahi. Getting what I'm telling? So this is what about in this chapter. I hope chapter आपको समझ में आया होगा. If you have not subscribed this channel yet, do subscribe this channel. Bell icon को जरूर दबा देना, जिससे आपको नए नए videos के notification मिलते रहें. So till then, take care.